गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम सब्जेक्ट इंग्लिश में करेंगे साउंड ऑफ ए। इंग्लिश में हमारे 5 वोवल होते हैं। इससे पहले हम पढ़ लेते हैं। 5 वोवल होते हैं ए, ई, आई एंड यू। एक बार फिर से सुन लें, ए, ई, आई और यू। आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। अपना फर्स्ट वोवल करेंगे साउंड ऑफ ए। जैसे LAD फ्लैट, PAD पैड, SAD सैड, DAD डैड, MAD मैड, HAD हैड, BAD बैड, FAD फैड। नेक्स्ट JAM जैम, DAM डैम, GRAM ग्रैम, MAM मैम। इसी तरीके से आज का टॉपिक है हमारा साउंड ऑफ ए, जो आपको अपनी नोटबुक में राइट करना है।